ये है जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल। ये क्या है कि नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी जो है नदी द्वारा लाया गया बहाकर मिट्टी है। इसमें पोटास की बहुलता होती है, जलोढ़ मिट्टी में पोटास की बहुलता होती है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी पाई जाती है। जलोढ़ में नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होता है। भारत की सबसे उपजाऊ मृदा जलोढ़ ही मानी जाती है। यह भारत के 43% भाग पर फैली है। जलोढ़ मृदा जो होती है दो प्रकार की होती है, एक बांगर और दूसरा खादर। बांगर और खादर। बांगर जो है पुरानी को बांगर कहते हैं और नई मिट्टी को खादर कहते हैं, यानी पुरानी जलोढ़ को बांगर और नई जलोढ़ को खादर। और उर्वरता की दृष्टि से जलोढ़ मिट्टी जो है सबसे सर्वोच्च मानी जाती है। उर्वरता की दृष्टि सबसे सर्वोच्च मानी जाती है और यह 43% भाग पर फैली हुई है भारत के।